नाज़रीन आदाब, न्यूज एक्सप्रेस देखने वाले तमाम नाज़रीन का न्यूज एक्सप्रेस उर्दू खबरों में खैर मकदम करते हैं। वैसे में आज कोरोना के 5 मामले सामने आए हैं, जबकि मोजे एक गाँव में भी 5 मुस्बित केस दर्ज हुए। बताया जाता है कि वैसे में 57 अपराध के मुआयने किए गए, जिसमें 5 अपराध को कोरोना से मुतासिर करार दिया है, और इसी तरह मोजे एक गाँव में 97 अपराध के मुआयने किए गए, जिसमें भी 5 अपराध को मुतासिर करार दिया गया और तमाम 10 मुतासिरीन को होम क्वारंटाइन मुंतकिल कर दिया गया। टीआरएस कायदीन जिनमें कृष्णा टाउन सदर ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को इनेकाद करते हुए बीजेपी कायदीन को तंकीद का निशाना बनाया। इस मौके पर टीआरएस कायदीन जिनमें टोटा रामू, मुत्यम, परसंजीत आगरे के अलावा दिगर मौजूद थे। गणेश निवर्जन पहले संवत्सरम शंकर अन्न व्याख्य तमु डिटा डिटा प्लेस यूथ पिवा इकआरएस नीचे राम गार कृष्ण गार अड़ वाल बहुत सहकार अदे विधा विठलरे बहुत सहकार रेडबाड़ी हास्पिटल तस्कोन तरह एम प्रासेस मोतम कल यूथ पिगा मुंगड़ की रे వాళ్ళు వచ్చి సానుభూతిలాగా బయట నుంచి మాట్లాడి బయట నుంచి వెళ్ళిపోయారు, కానీ ఎవరు ముందుకు రాలేదు. వాళ్ళ యూత్ పిల్లగాను రావాల్సిందిగా, కానీ వాళ్ళు రాలేదు ఎవరు కూడా. కానీ వీళ్ళు పట్టించుకొని గడ్డనగారు మన విద్యారెడ్డి గారు వచ్చి హాస్పిటల్ని అంతర్గ్రామం గురించి డబ్బులు కూడా పంపించారు. వాళ్ళ పిల్లలను ముందుంచి ఏమేమి అవసరం ఉందో వాళ్ళకు చూసుకోవాలని చెప్పారు. అదేవిధంగా రాత్రి 12:00 తెల్లనగా వర్షం అంతా వర్షంలో నుండి దగ్గరుండి మొత్తం డెడ్ బాడీని శ్మశానం దాకా తీసుకెళ్ళి అన్ని కార్యక్రమాలు పూర్తి చేశారు. కానీ ఏ ఒక్కరు యూత్ పిల్లవాళ్ళు వచ్చి మరి ఇంత పెద్ద గ్యాంగ్ ఉంది వాళ్ళు ఎవరు వచ్చి సాయం చేయలేదు. అతని గురించి ఎవరు వచ్చి సానుభూతి కూడా చెప్పలేదు. అక్కడ ఉద్దేశం ఏదైతే గత వారం 10 రోజుల నుంచి చూస్తున్నామో గణేష్ నిమజ్జనం అనేసరికి ప్రతి ఒక్కరు బైసాలు ఘనంగా జరుపుకుంటారు. ఈ పండుగకు ఏ విధంగా అయితే మనం మన పండుగ దృష్టిలో పెట్టుకొని ఇక్కడ ఉన్న బీజేపీ నాయకురాలు, బీజేపీ నాయకులు మరియు మిగతా ఇక్కడ టౌన్ పట్టణ అధ్యక్షులు వీళ్ళందరికీ నేను ఒకటే ఈ ప్రెస్ మీట్ ద్వారా తెలియజేస్తున్నాను. ఫస్ట్ సబ్జెక్ట్ ఏదంటే గణేష్లు కూర్చోబెట్టే ముందట మన కోవిడ్ నిబంధనలను పాటిస్తూ సెంట్రల్ గవర్నమెంట్ కానీ స్టేట్ గవర్నమెంట్ కానీ చెప్పడం జరిగింది. అయినా కానీ ఒక జిల్లా అధ్యక్షురాలుగా ఉన్న స్థాయి నుంచి మర్చిపోయి ఆమె ఇక్కడ మత కల్లోలు సృష్టించే విధంగా స్టేట్మెంట్లు ఇవ్వడము, అది కూడా ఇక్కడ లోకల్లో లేకుండా ఎక్కడో హైదరాబాద్లో తన నివాసంలో ఉంటూ ఇక్కడ హిందూ ముస్లింలకు రెచ్చగొట్టే విధంగా ఆమె స్టేట్మెంట్ ఇవ్వడం సరికాదు. మేడం గారు, మీరు ఒక జిల్లా నాయకురాలు, మీరు అధ్యక్షులు ఉన్నారు, మీరు ఏదైనా ఉంటే మీ సెంట్రల్ గవర్నమెంట్ ద్వారా ఏ ఫండ్ వస్తున్నది, ఏమొస్తున్నది అని ఒకసారి మీరు గమనించాలి. మొన్న ఏదైతే పేపర్లో మీరు స్టేట్మెంట్ ఇచ్చారు, సొమ్మొక్కళ్ళది సోకొక్కళ్ళది అన్నట్టు మోడీ గారు డబ్బులతోటి అల్లుల్లో ఇంద్రకరణ్ రెడ్డి మినిస్టర్ గారు షోక్ చేస్తున్నారు అంటున్నారు. మరి మీకు ఒకటి అడుగుతున్నాము, ఏదైతే బీజేపీ ప్రాంత పాలిత ప్రాంతాలలో మరి కళ్యాణ లక్ష్మి శాంతి ముబారక్ స్కీమ్లు ఎందుకు లేవు? సెంట్రల్ సొమ్ము వాళ్ళు దోచుకుంటున్నారా? మరి కేసీఆర్ గారు డైరెక్ట్గా ఇస్తున్నారా? ఇవి మీరు గమనించాలి. యూనుస్ అద్బానీ, టీఆర్ఎస్ ఫైర్ ఆదిలాబాద్ చారిటబుల్ ట్రస్ట్ కే సదర్ ఔర్ మ్యాక్స్ గణేషన్ బల్దియా ఆదిలాబాద్ జహీర్ రంజానీ నే ఆజ్ ఏక్ ప్రెస్ కాన్ఫరెన్స్ మే బతాయా కే రుక్ అసెంబ్లీ ఆదిలాబాద్ జోగు రామన్నా కీ కామ్యాబ్ నుమాయిందగీ పర్ ఆదిలాబాద్ కే గవర్నమెంట్ జూనియర్ కాలేజ్ మే పహలీ బార్ ఉర్దూ మీడియం గ్రూప్ మే సైన్స్ ఔర్ కామర్స్ మే బీఎస్సీ, బీజెడ్సీ ఔర్ ఆర్ట్ కా ముఫ్త్ దాఖిలా కా ఆగాజ్ హో రహా హై. इन्होंने तुलबा के सरपरस्तों से ख्वाहिश की है कि वो इस सुनहरे मौके का फायदा उठाते हुए दाखिले दिलवाएं। इन्होंने कहा कि तालीम से ही मुस्तकबिल रोशन और ताबनाक बनाया जा सकता है। आदिलाबाद से हमारे नुमाइंदे हाफिज फजल याफी की रिपोर्ट है। वो तालीम के ऊपर डिपेंड है और खुसूसन अगर वो तालीम इंग्लिश के साथ में, अगर मादरी जबान के साथ में अगर हो, इससे सबसे बड़ा फायदा हमारे बच्चों को दीनी फायदा भी होगा और दुनिया भी फायदा होगा। इसी जिम्मन के अंदर आदिलाबाद के अंदर गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में साइंस में बीएससी, बीजेडसी उर्दू मीडियम के एडमिशन्स जारी हो चुके हैं
और उसी के साथ आर्ट्स और कॉमर्स में भी उर्दू मीडियम के एडमिनिस्ट्रेशन भी चल रहे हैं, तो मेरी खुसूसन बच्चों के वालिदैन से जो बच्चे डिग्री कर रहे हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि आप लोग इस स्कीम का फ़ायदा उठाएं और अपने बच्चों को गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में उसका दाखिला कराएं, एडमिशन्स कराएं। अगर यही बच्चे हमारे बाहर के अगर प्राइवेट कॉलेज में पढ़ते हैं तो आपको फीस देनी पड़ेगी, यहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट में यहाँ पे अपने बच्चों को एडमिशन मिल रहा है और खुसूसन ये उर्दू ज़बान में मिल रहा है जो बिल्कुल यानी बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। और ये हुकूमत खुसूसन हमारे आदिलाबाद के हरदिल अजीज़ MLA साहब जोगू रामाना जी, हमने खास करके एजुकेशन मिनिस्टर हायर एजुकेशन मिनिस्टर सविता नायडू से मुलाकात की और उनसे ये हमारी गुजारिश की कि हमारे पास के अंदर हमारे पास आदिलाबाद डिग्री कॉलेज के अंदर हमको उर्दू मीडियम के सब्जेक्ट के बुनियाद के ऊपर हमको बच्चों का एडमिशन दिलाना है। तो उन्होंने एक शर्त रखी भी, अगर आपके पास में बच्चे अगर हैं तो आप स्ट्रेंथ हमको बताइए, हम लेक्चर के पोस्ट सैंक्शन करेंगे। तो अलहमदिल्ला तीन लेक्चर के पोस्ट भी सैंक्शन के लिए बिल्कुल रेडी है, बशर्ते कि हमको बच्चों का स्ट्रेंथ कॉलेज के अंदर होना। तो मेरे बच्चों के पेरेंट्स से, उनके वालिदैन से गुजारिश है कि बच्चों का मुस्तकबिल बनना है और बच्चों को तालीम देकर उनका मुस्तकबिल रोशन करना है। तो इसलिए हर वो वालिदैन की जिम्मेदारी है जिनके बच्चे डिग्री कॉलेज में पढ़ रहे हैं उनको उर्दू मीडियम कॉलेज के अंदर एडमिशन दिलाकर बच्चों का मुस्तकबिल बनाए। ऐसा सुनहरी मौका बड़ी मुश्किलों के बाद, बड़े दिनों के बाद में आया है। आल इंडिया पयाम इंसानियत फॉर्म करटली की जानिब से इंसानियत के लिए राहत के कामों का सिलसिला जारी है। कोरोना से फौत हो जाने वाले अफराद की आखिरी रसूमात अदा करते हुए इंसानी दोस्ती का सबूत दिया जा रहा है। करटले के इलाके में ऐसे महलुकी जिनकी आखिरी रसूमात अदा करने में अफराद खानदान पस व पेश का मुजाहरा कर रहे हैं, जबकि पयाम इंसानियत फॉर्म के जिम्मेदार रहीम काउंसलर, नजीब रिपोर्टर अब्दुल रब, नसीर अली, इसहा, सुफियान अब्दुल्ला, हाफिज मुजाहिद अली के अलावा दिगर मुतहरिक होकर किसी भी मजहब से वाबस्ता क्यों ना हो इनकी आखिरी रसूमात अदा कर रहे हैं। कटकली से हमारे नुमाइंदे सैयद आबिद की रिपोर्ट। మామయ్య గారి అంత్యసంస్కారం కోసం పయామీ ఇన్స్టిట్యూట్ నుండి ఇలా వచ్చిన కార్యకర్తలు ఎంతో ప్రేమతో ఎంతో స్వచ్ఛంగా వచ్చి ఈ అంతకారం జరిగినందుకు ఆ సంస్థకు ఇంకా కుటుంబ సభ్యులకు పేరు పేరునమై ధన్యవాదాలు। सिर्फ 5 मिनट ताखिर हो जाने, कॉलेज इंतजामिया की जानिब से इम्तिहान में बैठने ना दिए जाने से ना सिर्फ तुलबा बल्कि औलिया तुलबा में जबरदस्त तशवीश का माहौल पैदा हो गया। हैदराबाद के खैराबाद में मौजूद गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में जारी इम्तिहान में 3 तुलबा जो हैदराबाद के मुख्तलिफ मकाम से इम्तिहान में शरीक होने के लिए आए, लेकिन इम्तिहान का आगाज हुए सिर्फ 5 मिनट ही हुए थे। इंतजामिया इन तुलबा को इम्तिहान में बैठने ना दिया। इस मौके पर औलिया तुलबा ने वजीर तालीम सविता इंदिरा रेड्डी से अपील की के वो इन तुलबा के साथ इंसाफ करे ताकि तुलबा का साल बर्बाद ना हो। रस्ता पटकते बोलते जितने ट्रैफिक पुलिस वाले रोक लेते पुलिस एकदम था क्या उसका।
एक घंटे में कंप्लीट कर देते हैं मतलब लेट रास्ता भटक गए। ठीक है सर, ना पेर हेमंत, नैन जनवाड़ा नीचे अंत शंकरपल्ली वस्ना इकड़की नैन पॉलीसेट कॉमन एंट्रेंस रायानों अच्छे इकड़की राो इक्ट वरकू 40 किलोमीटर्स अच्छे मैं शेर आटो वनम अच्छी इक्ट वरक रही 3 आटो चेंज आईनामो अच्छे आटो ड्रैवर की इधी प्लेस तेवदंट क्यों? अब शंकरपाली से आया, बहुत दूर है, ये ट्रांसपोर्ट प्रॉब्लम है हमको। ये इधर आया 11:01 को आया, 1 मिनट लेट हुआ तो बंद को गेट बंद हो हैदराबाद डिग्री कॉलेज। आप शेयर ऑटो? शेयरिंग ऑटो से। कितने ऑटो चेंज करके आए? 3 ऑटो। क्या टाइम पे निकले थे सुबह में? 8 बजे। एग्जाम क्या टाइम पे था? अस्सलाम वालेकुम, मैं ये बच्चों के फेवर में कुछ बोलना चाह रही हूँ तेलंगाना हुकूमत से। ये बच्चे मेरे सामने ही, मेरा बच्चा भी यहाँ पर पॉलिटेक्निक एग्ज़ाम के लिए आए हुए हैं, तो उनको भी मैं एग्ज़ाम लिखाने के लिए भेजा हूँ। जस्ट उन्होंने अंदर जाते ही एग्जैक्टली 11:00 गेट ऑफ हो गई, सारे पेरेंट्स भी सामने हैं, लेकिन ये लोग बच्चे जस्ट 5 मिनट्स लेट हुए, कोई बच्चा 2 मिनट ही लेट हुआ, और भी 4 बच्चे थे चले गए वो लोग ठहर ठहर कर। ये लोग इतना पेरेंट्स रिक्वेस्ट करे तो भी लोग चांस नहीं दे रहे लोग अंदर आने का, बोले पेरेंट्स बोले बच्चे गिड़गिड़ा रहे रो रहे तो भी बच्चों को जो है एक्सेप्ट नहीं करे लोग। और मैं तेलंगाना से हुकूमत से रिक्वेस्ट करती हूँ कि बच्चों को नेक्स्ट टाइम ऐसा कोई प्रॉब्लम फेस होने के ना, 5 मिनट्स का तो टाइम देना चाहिए हुकूमत को, क्योंकि बच्चे दूर दूर से आए हुए हैं, बाइक्स भी नहीं है बच्चों के पास, पेरेंट्स भी नहीं है, बच्चे अपने आप से, बच्चे फार्मर्स के बच्चे हैं लोग, 3-4 ऑटो बच्चे चेंज कर देते हैं ट्रैफिक से जूझते हुए बच्चे जो है। साबिका ZP सदर नशीन राजेश्वर राव की सानी इफ्तेहाल पर एक ताजियती तकरीब को इनेकाद करते हुए इनकी तस्वीर पर फूल मालाएं पहनाते हुए इन्हें खराज खिदमत पेश किया। इस तकरीब में जिला ZP चेयरमैन दिव्या पसंद सुरेश कोरटला, रुग्ण संभली विद्यासागर राव खानापुर, रुग्ण संभली रेखा श्याम नायक, म्यूनिसिपल सदर नशीन नायब सदर नशीन के अलावा दिगर मौजूद थे। मेटपली से हमारे नुमाइंदे सैयद आबिद की रिपोर्ट। पेद्दापल्ली के शहरा से 4 लाइन सड़क की तामीर की मंजूरी अमल में आई और इसके लिए 2.65 करोड़ रुपए भी मंजूर होने पर मुकामी सरपंच और दिगर कायदीन ने रियासती वजीर पी ईश्वर को इनके कैंप ऑफिस करीमनगर से मुलाकात करते हुए इजहार तशक्कुर किया और एक गुलदस्ता पेश किया। मेटपली से हमारे नुमाइंदे सैयद आबिद की रिपोर्ट। सदर कांग्रेस आदिलाबाद अखिलियती सेल साजिद खान ने आज कांग्रेसी कारकुनान के हमरा विनायक चौक पर YSR राजशेखर रेड्डी की 11वीं यौमे वफात के मौके पर इनकी तस्वीर पर फूल डालकर खराज पेश की। बाद में मीडिया से बात करते हुए YSR की खिदमत को साजिद खान ने याद किया। इन्होंने कहा कि YSR ने अपनी सारी जिंदगी अवामी खिदमत में गुजार दी। हमारे नुमाइंदे हाफिज खजर याफी की रिपोर्ट। आज YSR YS राजशेखर रेड्डी साहब की फार्मर CM एपी आंध्र प्रदेश उनकी वरदान्ति है, 11th वरदान्ति। आज बड़े फखर से हम बोल सकते हैं कि ये YS राजशेखर रेड्डी साहब कांग्रेस पार्टी के लीडर थे, कांग्रेस पार्टी के CM थे और हर गरीब के हमदर्द थे। आपके इंतकाल के बाद कई लोग हार्ट अटैक आके YS राजशेखर साहब का इंतकाल हो गया, उनके कई लोग गुजर गए, तो आज उनको याद करने का अहम मकसद ये है कि ये वो YS राजशेखर रेड्डी साहब है जो आरोग्यश्री लाकर कई गरीब लोगों के हार्ट के ऑपरेशन और कई इलाज गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, उस जमाने में पैसा लिया जाता था लेकिन प्राइवेट हॉस्पिटल में फ्री इलाज कराने का सबसे बड़ा श्रेय YS राजशेखर रेड्डी साहब को है। इसी तरीके से आदिलाबाद में रिम्स हॉस्पिटल जो इतना बड़ा हॉस्पिटल आज बना हुआ है, ये YS राजशेखर रेड्डी साहब के दौर में, कांग्रेस के दौर में
वाईएस राजशेखर रेड्डी साहब सीएम थे उस वक्त ही है। इसी तरीके से माइनॉरिटी 4% रिजर्वेशन, आज हमारे बच्चे होटल से कोई डॉक्टर बना या चाय की दुकान से या फिर जो सो साइकिल दुकान से या पान डब्बे से इंजीनियर बना, कोई अगर डीआरओ डीएफओ आरडीओ बना, तो ये 4% रिजर्वेशन की मेहरबानी है कांग्रेस पार्टी का और वाईएस राजशेखर रेड्डी साहब का। हमेशा जो सो मुसलमान कम्युनिटी शुक्रगुजार रहती। साथ ही साथ फीस रीएम्बर्समेंट, जो ऑल कम्युनिटी को जो फीस रीएम्बर्समेंट करे वो आज तक कोई नहीं कर सके। जो फीस रीएम्बर्समेंट हमारे बच्चों को श्री राजशेखर रेड्डी साहब का एक ही ऐलान था, बच्चों को आज स्कूल को भेजो, फीस की जिम्मेदारी हमारी बोल के। तो इस तरीके से कई एससी एसटी बीसी माइनॉरिटी सारे कम्युनिटी के लोगों को एक साथ लेके चले। हैदराबाद के कलसमपुरा इलाके में कार की पार्किंग को लेकर झगड़ा पेश आया, जिसमें एक ही खानदान के कई अफराद जख्मी हो गए और इनके मकान में तोड़फोड़ करते हुए कीमती सामान को तहस नहस कर दिया गया। इस जमन में मुकामी पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई गई और पुलिस तहकीकात में मसरूफ है। पेपर वालों को बुलाओ भाई, पेपर वाले घर पूरा लूट लिया भाई, पूरा घर लूट के अंदर कैमरा देखो आप, 5 लाख रुपए हमारे चले गए। और तुम्हारे अरे मोहसिन भाई साहब का गाड़ी है, देखो भाई भाई लो सबसे पहले यहाँ से पूरा ग्लास लाइट डाल दो, अंदर भी है कुछ टीवी फोड़ दिया। स्टार्ट इसीलिए हुआ था क्योंकि यहाँ सामने बिल्डिंग मस्जिद की गेट है, जो वॉल है उसकी कंस्ट्रक्शन चल रही थी, तो उसके सिलसिले में गाड़ी पार्क हम लोग यहाँ नहीं कर सकते थे। वो भी दीवार हमारी है, दीवार के पास गाड़ी पार्क करे, सामने से बच्चे आके गालियाँ देके बोल रहे कि गाड़ी हटाए यहाँ से, बोलकर गाड़ी हटाए यहाँ से। हमारी कार आ रही उसके ऊपर बहस हम बहरी चल के घर से लेडीज 50-60 का मजमा, सामने उनके पास घर में कैमरा है, आप उनके घर के कैमरे से देख ले सकते कैसा लोग घर पे अटैक करें। और यहाँ सामने दो मिरर्स है, दीवान खाने के जो मिरर्स है वो दोनों मिरर्स तोड़ दे के अंदर घुस गया है, पूरा तोड़ फोड़ कर दिए। यहाँ अंदर तक ये रूम है, बेडरूम है, ये डैड का बेडरूम है। यहाँ अंदर घुस के पैसे रखे हुए थे हमारे, एक्चुअल में घर का कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है इधर पुराना पुल सेट पे, उसके पैसे रखे हुए थे, सूटकेस खोल के पैसे ले लिए, मम्मा के हाँ इसमें नेक में वो था मंगलसूत्र सोने का था वो खींच लिए। यहाँ अंदर आके आप देख सकते हैं डाइनिंग टेबल की तोड़फोड़ करी, सोफों की तोड़फोड़ करी। मेरे दो भाई हैं, दो भी जॉब करते, एक भाई अमेजोन में काम करते, एक भाई टाटा एआईजी में। उनका जो वर्क फ्रॉम होम चल रहा अभी पैंडेमिक कोविड-19 की पैंडेमिक की वजह से अभी आज अपना वर्क फ्रॉम होम चल रहा, तो उनका जो सिस्टम है वो सिस्टम भी पूरा तोड़ दिया, पूरा अंदर ही है सिस्टम, आप सिस्टम की फोटो ले सकते हैं, वो सिस्टम को भी पूरी तरीके से तोड़ दिए। गुंडों के साथ घुसे 50-60 की टोली थी, अब आई कैन से मोर देन दैट, उससे भी ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि हम लोग घर में हैं, अचानक हमला करें, आए पूरा सोफों को तोड़फोड़ कर दिए, सिस्टम को तोड़फोड़। तानूर में बाहेसियत कम्युनिटी कोऑर्डिनेटर सीसी अपनी खिदमत अंजाम देने वाले एम राजेश्वर का आज वजीफे पर इस अमल में एक तकरीब का इनेकाद करते हुए इन्हें तहनियत पेश की गई और इनकी कसरत से शालपोशी व गुलपोशी की गई। इस मौके पर मुकामी कायदीन और खवातीन की कसीर तादाद मौजूद थी। तानूर से हमारे नुमाइंदे शकील अहमद की रिपोर्ट। तो కమ్యూనికేషన్ ఏంటంటే మేము చెప్పాల్సి వస్తుంది అన్నాడు మీరు సార్ ఏదన్నా మంచి చెప్పినప్పుడు ఏదన్నా చెప్పుంటే సార్ అంటే ఒకసారి మాకు కూడా టైం ప్రెషర్ వస్తుంది, మేము ఏం చేస్తున్నారు కాబట్టి ఎంత పెట్టబడ్డది మేమేం చేస్తున్నాం చెప్పాక ప్రెషర్ వస్తుంది, అప్పుడు నేను కూడా అందరికి ఫోన్ చేయాల్సిందే, ఏదో నా పరువు తీయాలంటే వీళ్ళు కూడా చేయాల్సిందే, మేము రాజకీయం చేసుకోవాలి అంటుంది అంతా అనే వాళ్ళు సార్ చెప్పేసి ఎప్పుడు చేయాలని చెప్పిన వాళ్ళు చేస్తాం
कलेक्टर निर्मल मुशर्रफ अली फारूकी ने आज मजे रतनपुर कांडली का दौरा करते हुए मकानों में तुलबा के लिए जारी डिजिटल क्लासेस का मुआयना किया और दूरदर्शन और दिगर चैनलों पर नशर होने वाले क्लासों का भी मुआयना किया। इस मौके पर इनके हमरा डीईओ कर्मीनगर के अलावा दिगर मौजूद थे। सर्कल इंस्पेक्टर निर्मल जानदीवाकर वजीफा सबकदोश होने पर आज साबिका काउंसलर निर्मल रफी अहमद कुरैशी मतीन अहमद टीआरएस लीडर ने पुलिस स्टेशन पहुंचकर सर्कल इंस्पेक्टर जानदीवाकर की शारपोशी की। इस मौके पर शाहरुख खान इरफान खान के अलावा दिगर मौजूद थे। सफाकतुल माल की जानिब से आज भैंसे के पसमांदा इलाके में गरीबों में राशन की तकसीम अमल में आई। इस मौके पर हाफिज मुनीर उद्दीन के अलावा दिगर सफा बैतुल माल के कारकुनान की कसी तैदा मौजूद थी। बताया जाता है कि मस्जिद फातिमा के इलाके जो भैंसे का आखिरी हिस्सा यहां मौजूद मुस्तमईन में राशन की तकसीम अमल में आई। आगमूर के सहाफी व डॉक्टर मोहम्मद शहबाज के साने इत्तेहाद पर आगमूर में सैयद जफर अली की खियामगा पर एक ताजे दी तकरीब का इनेकाद अमल में लाया गया। इस तकरीब में आगमूर डिवीजन के तमाम उर्दू सहाफी शरीक थे। बाद मरहूम मोहम्मद शहबाज को ताजियत पेश की गई। निजामाबाद से हमारे न्यूज ब्यूरो मोहम्मद अकील अहमद की रिपोर्ट। आज का ये ताजियती जलसा जनाब शहबाज साहब मरहूम साहब सहाफ़ी महवर निज़ामबाद के सान इंतहाल पर मुनद किया गया। मैं इस मौके पर मरहूम शहबाज के इंतकाल को उर्दू सहाफ़ियों के लिए एक अजीम नुकसान करार देता हूँ। वो इंतहाई मिलनसार और कौम के खिदमत गुजार थे। तो पेशे के एतबार से जूनियर डॉक्टर थे। इन्होंने गरीब अकलीतों के लिए मुफ्त इलाज करते थे। अल्लाह ताला से दुआ है कि मरहूम को जन्नत उल फिरदौस में आला से आला मुकाम अता करें। उर्दू सहाफ़ियों की जानिब से जनाब उर्दू जर्नलिस्ट मोहम्मद शहबाज मरहूम का ताज़ियती इजलास रखा गया, जिसमें मैं सैयद जफर अली नुमाइंदा सियासत आरमूर अब्दुल मुसाफिर रहनुमाए दक्कन मोहम्मद जलालुद्दीन रहनुमाए दक्कन मोहम्मद सादिक मुनसिफ अब्दुल नकीम साफिया दक्कन मोहम्मद हामिद अली निज़ामबाद मॉर्निंग टाइम ने शिरकत की। इस मौके पर मैं ये अर्ज करता चलूँ कि मोहम्मद शहबाज एक मिलनसार और बेहतरीन अखलाक के हामिल थे। उन्होंने अपनी खिदमत जो जूनियर डॉक्टर की हैसियत से करते हुए गरीब मुसलमानों की और दिगर लोगों की खिदमत की। अल्लाह उन्हें जन्नत फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। मैं इनके अफराद ख़ानदान के लिए अल्लाह से दुआ करता हूँ कि सब्र जमील अता फरमाए। इसके अलावा वो सहाफ़ी की हैसियत से भी खिदमत अंजाम दी। मैं निज़ामबाद डिस्ट्रिक्ट के तंजीमों के जुम्मेदार जो उर्दू तंजीमों। नाज़रीन ये थी अब तक की खबरें। मजीद खबरों के लिए हमारे न्यूज एक्सप्रेस को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबाना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।